कि IKEA कह रहा है, मुझे बुला रहा है कि मैं तुम्हारा स्पॉन्सर बनता हूँ और तुम्हारे लिए नए रास्ते खोलता हूँ। लेकिन IKEA की क्वालिटी ये है कि वो मेरे लिए रास्ते खोले ना खोले, लेकिन हर उस शख्स के लिए ये रास्ते खोल रहा है। वो रास्ते ये हैं कि सस्ते दामों में अच्छी क्वालिटी का माल बेचना, घर की डेकोरेशन के लिए IKEA से बेस्ट I never find it. You know, simple and strong, durable IKEA from Sweden. They sent me to this cap. Swedish. Amazing, amazing. I love IKEA. I love Sweden. So, मौके की नज़ाकत ये कहती है कि कुछ IKEA के लिए कुछ कह दिया जाए। मेरी फैमिली में बच्चे मेरे 3 हैं और वो हमेशा कपबोर्ड्स ऐसी सी चीज़ें हैं जो IKEA में मिलती हैं, सेल्फ इस्टेब्लिश करते हैं, उसको असम्बल करते हैं। लेकिन IKEA इज़ अमेजिंग ब्रांड फ्रॉम स्वीडन। जब मैं FC कॉलेज लाहौर में पढ़ता था तब मैं सोचता था कि यार वॉल्वो कहाँ की है। वॉल्वो बसें आई थी पाकिस्तान में, वो बसें थी वॉल्वो की। मुझे स्वीडन के मुल्क का नाम से पहले वॉल्वो बसों का पता चला। तो आई रिस्पेक्ट दिस ब्रांड एंड दिस कंट्री। वॉल्वो एंड स्वीडन एक कनेक्शन कई सालों के बाद मुझे पता चला कि एक ही सरजमीन की invention, creation. Happy New Year. Thank you very much. Support my channel. I love to do work with all of you. You make me happy, I make you happy. Life is so amazing and beautiful. Thank you very much. Enjoy your time with your family. Bye-bye.